जय श्री श्याम भैया। जय श्री श्याम। भैया आपने जो भी वीडियो बनाई है सारी हाँ जी, सारी हाईएस्ट लेवल वाली होती है। हाँ, बिल्कुल। आज यहाँ पे कैसे भैया? आज ये भी खाना भी हाईएस्ट लेवल वाला है। अभी कैसा हाईएस्ट लगा? लेवल वाला बंदा हाईएस्ट लेवल वाली चीजें ढूंढता है। बहुत बैठ के खा शानदार रहे हो है। भैया आप? मैंने हमेशा आपको खड़े होकर खाते हुए देखा है। यार जैसी जगह जैसा स्थान हाँ, हम वैसे ही ढल जाते हैं। कैसा लगा यहाँ का प्रसाद? बहुत बहुत शानदार है। क्या क्या मिला खाने में आज आपको? आज मटर पनीर की सब्जी, हाँ आलू की सब्जी, हाँ चावल, हाँ हलवा, हाँ लड्डू, हाँ रोटी हाँ। और रायता। अगर 10 में से नंबर देना चाहें तो कितने दोगे पंडित भाई जी को? साहब मेरे ख्याल से 10 में से नहीं, आप 100 में से पूछिए, क्योंकि नहीं, मैं 10 100 में से ही पूछेंगे भैया। 10 में से भी 100 देना चाहूंगा। क्यों? बहुत खूब खाने का टेस्ट कमाल, और जब आपको कीमत पता लग जाएगी हाँ, तो वो तो और भी कमाल। बताओ तो कीमत एक बार। 1 रुपए आपसे भी लिए पंडित जी ने? वो भी नहीं लिए। वो भी नहीं लिए? आज तो फ्री में मिल गया। जय श्री श्याम भैया। जय श्री राम।